हेलो एंड वेलकम दोस्तों। तो स्वागत है कोई नए कमाल के वीडियो में। तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अपनी शॉप का एक ओवरव्यू दे रहा हूं। हालांकि ये ओवरव्यू ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, मैं आपको कुछ ही पार्ट दिखा रहा हूं। अगर आपको हमारी जो शॉप है उसका पूरा वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको अपनी शॉप का पूरा ओवरव्यू दिखा दूंगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो आज हमारे पास है एक इन्फिनिक्स का डिवाइस जिसमें है जो साउंड है इसका स्लो हो गया है। इसमें साउंड की प्रॉब्लम है डिवाइस में। तो इसको वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। आप भी हमारी इस वीडियो को देखकर अपने डिवाइस को रिपेयर कर सकते हैं। मैं भी इसको बड़ी आसानी से करूंगा रिपेयर। बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर आपके पास इस डिवाइस से संबंधित कोई और समस्या है या किसी और भी डिवाइस से संबंधित कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट कीजिए या फिर आप हमें इंस्टाग्राम या ट्विटर पर मैसेज कीजिए। मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई कर दूँगा और आपकी समस्या का सोल्यूशन कराने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसका बैक पैनल निकाल लिया है। बैक पैनल बड़ी आराम से निकल जाएगा और उसके बाद इसके स्क्रू भी निकाल लिए हैं। तो इसका जो स्पीकर साइड है ये है, इसमें एक नॉर्मल सा स्पीकर लगा हुआ होता है जो कि सेम स्पीकर आपके Redmi 5A और 6A वगैरह में भी मिल जाता है। हालांकि इस स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लेकिन समय के साथ साथ जो इन्फिनिक्स के डिवाइस होते हैं जिनमें स्पीकर जो होता है वो कैमरे की साइड होता है, यानी ऊपर की साइड होता है, उसमें साउंड स्लो हो जाता है। तो उस समस्या को किस प्रकार से सही करना है आप हमारी वीडियो को देखकर रिपेयर कर सकते हैं अपने डिवाइस को। तो मैंने इसका जो स्पीकर है वो निकाल लिया है। इसके बाद इसमें एक जाली लगी हुई है नीचे, आपको वो जाली भी निकालनी पड़ेगी। तो ये देखिए मैंने जाली को भी निकाल लिया है। लगभग जाली निकल चुकी है, बड़ी आसानी से निकाल लेंगे, आपको ज़बरदस्ती नहीं करनी है। जहाँ से आपको लूज लगे जाली या स्पीकर का यहाँ से आसानी से निकल जाएगा तो आपको वहीं से निकालनी चाहिए। इसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए आपको। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसमें थिनर डालूँगा, आप थिनर डाल सकते हैं। थिनर के अलावा आप सिर्फ पेट्रोल डाल सकते हैं, हल्का दो या 3 बूंद। उसके अलावा आप कोई भी लिक्विड नहीं डालें इसमें, क्योंकि वो आपकी डिस्प्ले को डैमेज कर सकता है या डिस्प्ले में धब्बे बना सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा 1, 2 या 3 बूंद ही डालें, उससे ज़्यादा नहीं डालें और फ़ोन को नीचे की तरफ ही रखें। ये देखिए इस प्रकार से, जिस प्रकार से मैंने डाला है इसमें, बस इतना ही डालना है आपको, क्योंकि वो डिस्प्ले में ना होकर सीधा सीधा नीचे की तरफ निकल जाएगा। और जो फ्रंट साइड में जो स्पीकर की जाली होती है, जो ईयरपीस रिंगर होता है जहाँ पे कॉलिंग पर आवाज़ आती है, वहाँ से निकल जाएगा। इसके बाद आपको किसी बारीक सी पिन या सुई या फिर कोई वायर हो, आपके पास पतला वायर हो, उसकी सहायता से होल करने हैं। इसमें आर पार निकल जाता है ये पीछे की तरफ से, क्योंकि ये जो होल होते हैं इसमें ये बंद हो जाते हैं मिट्टी की वजह से। तो इसी वजह से आपका जो डिवाइस होता है उसमें जो आवाज़ होती है वो स्लो हो जाती है। तो आप इसको क्लीन कर लेंगे। तो क्लीन करने के बाद ही आपका जो साउंड है, यानी कि जो आवाज़ है वो प्रॉपर हो जाएगी, यानी जैसी न्यू डिवाइस में आती है इस प्रकार की आवाज़ हो जाएगी। अगर तब भी अगर आवाज़ क्लियर नहीं होती है तो आप जो मैंने अभी स्पीकर दिखाया था इस प्रकार का स्पीकर भी चेंज करके देख सकते हैं। हालांकि जो इसकी जाली है इसको क्लीन करने के बाद ही आपकी जो साउंड है वो क्लियर हो जाएगा, यानी प्रॉपर साउंड हो जाएगा, जो आवाज़ है पूरी तरह से हो जाएगी। और अगर 1% नहीं होती है तो आप स्पीकर चेंज कर सकते हैं। हालांकि आपको जाली तो चेंज करनी पड़ेगी, क्योंकि नया स्पीकर डालने के बाद भी अगर साउंड नहीं बढ़ता है, जाली बंद होती है, तो उस कंडीशन में भी आपको जाली क्लीन करनी पड़ेगी। तो मैंने जो जितने भी डिवाइस होते हैं ज़्यादा लगभग 60% यानी 60 से 70% जो डिवाइस होते हैं इस प्रकार से रिपेयर हो जाते हैं। हालांकि जिसमें आवाज़ फड़फड़ा रही है, किसी और प्रकार की समस्या है, तो उस कंडीशन में हमें या आपको स्पीकर बदलना पड़ता है। तो ये देखिए मैंने जो अपना डिवाइस है वो रिपेयर कर लिया बड़ी आसानी से, और मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ तो इसका जो साउंड है मुझे प्रॉपर आ रहा है। हालांकि शोर शराबा ज़्यादा होने की वजह से मैंने आपको साउंड सुनाया नहीं है। इसके बाद फिंगरप्रिंट को मैं इसका जो बैक पैनल है उस पर से छुटाऊँगा, और फिंगरप्रिंट छुटाने के बाद यानी कि सेपरेट करूँगा, अलग करूँगा। उसको अलग करने के बाद कनेक्ट कर दूँगा मेन बोर्ड में। जो मेन प्लेट होती है इसके ऊपर जो प्लास्टिक की जो पट्टी लगी हुई है, इसको स्क्रू के द्वारा जो बोर्ड है इसमें सेट करने के बाद अपना जो फिंगरप्रिंट लगाया, उसके बाद जो सिम ट्रे लगाई थी, सिम ट्रे आप लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, मैंने लगाई रखी थी सिम ट्रे। तो इसके बाद इसका जो हमारा जो डिवाइस है इसका बैक पैनल लगा लेंगे हैं बड़ी आसानी से। बैक पैनल हमारा लग जाएगा।
तो ये देखिए बैक पैनल भी लग गया। आपके पास अगर कोई और भी डिवाइस है, अगर उससे संबंधित आपको साउंड से संबंधित किसी और समस्या आ रही है कोई और आपको आपके डिवाइस में, तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकती हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकती हैं। और हमारे चैनल पे गिव वीडियो आने वाला है जल्दी, इस वीडियो के बाद ही आएगा, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।